जमकर बरसेंगे बदरा। यूपी, बिहार सहित कई राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी। मौसम विभाग ने 26 से 27 अगस्त तक दिल्ली एनसीआर सहित कई राज्यों में बारिश की संभावना जताई है। मौसम विभाग के मुताबिक इस समय मानसून सक्रिय है, जिस वजह से लगातार 4 दिन तक बारिश की संभावना है। हिमाचल के मंडी में बीती रात से लगातार हो रही बारिश के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त है। भारी बारिश के कारण कांगड़ा और मंडी जिले में सभी स्कूलों और कॉलेजों को बंद रखने का आदेश जारी किया गया है। यानी कि दोस्तों, अभी जो मौसम विभाग की तरफ से खतरनाक चेतावनी और हाई अलर्ट निकल कर आ रहा है, वे लगातार 2 दिनों के लिए है। एक तो रक्षाबंधन 26 अगस्त के लिए तथा एक उसके अगले दिन 27 अगस्त के लिए। तो आप लोग इस मौसम खबर को एकदम पूरा जरूर देखना। मौसम विभाग ने बिहार में अगले 48 घंटे में भारी बारिश की चेतावनी दी है। बारिश का अलर्ट जारी कर दिया गया है। इस दौरान पटना और आसपास के इलाके में भारी बारिश की आशंका है। प्रदेश के 2 हिस्से में शुक्रवार को मानसून सक्रिय है। इस कारण अधिकांश हिस्से में बारिश और कुछ जगहों पर भारी बारिश हो रही है। उत्तर भारत में बारिश को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। यूपी, बिहार, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड सहित कई राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मीडिया सूत्रों के मुताबिक देश में बीते सप्ताह सामान्य से 24% ज्यादा बारिश हुई। हालांकि पूरे सीजन में बारिश का औसत अभी तक सामान्य से 7% कम है। विभाग की ओर से 27 अगस्त के लिए जारी बारिश से जुड़े पूर्वानुमान के मुताबिक उत्तराखंड, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, पश्चिमी मध्य प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के कुछ इलाकों में तेज बारिश और आंधी की आशंका जताई गई है। साथ ही दोस्तों, आप हमें नीचे कमेंट में बताएं कि आप कौन से राज्य या शहर में रहते हैं, ताकि हम आपके भी शहर के मौसम समाचार आपके मोबाइल तक पहुंचा सके। धन्यवाद दोस्तों, आप इस वीडियो को नीचे लाइक कीजिए तथा लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को भी जरूर दबा देना, ताकि आप हर खबर से अपडेट है पाएंगे। धन्यवाद।